1 मिनट की टाइपिंग टेस्ट करेंगे हम ऑनलाइन। ये जो हमारी वेबसाइट है typingtest.com है। स्पेलिंग थोड़ी सी डिफ़िकल्ट आ रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं, वो कैपिटल्स आ रहे हैं, तो यही चीज़ हमारी टाइपिंग को जो है डिफ़िकल्ट करती हैं। पर आपने जो भी ध्यान रखना है, एक एक अल्फ़ाबेट पे ध्यान देना है। एक एक अल्फ़ाबेट पे आप ध्यान देंगे तो ज़्यादातर चांसेस है कि आप सही टाइप करेंगे। वर्ड को कंप्लीट करने की कोशिश ना करें, उसको करेक्ट ज़्यादा करने की कोशिश करें। जो छोटे छोटे वर्ड्स हैं, जो 4-4 अल्फ़ाबेट के हैं, उनको आप तेज़ कर सकते हैं अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस प्रॉपर आ जाता है तो। ये देखिए एनालाइज कर रहा है और ये 62 की स्पीड आई है। देख लेते हैं बाकी हमारा ग्राफ क्या शो करता है। ये देखिए, ये हमारा टोटल ग्राफ है।